अंबरनाथ विधानसभेचे आमदार डॉक्टर बालाजी किनीकर यांच्या घरासमोर प्रहार जनशक्ती पक्षाने रात्री बारा वाजता मशाल पेटवून आंदोलन केलं शुक्रवारी राज्यभरात प्रहार जनशक्ती पक्षाचे संस्थापक बच्चू कडू यांच्या नेतृत्वाखाली शेतकऱ्यांची कर्जमाफी दिव्यांगांना सहा हजार रुपये मासिक मानधन मिळावे यासाठी आंदोलन करण्यात आलं तर अंबरनाथमध्ये देखील प्रहारचे शहराध्यक्ष आलम खान यांच्या नेतृत्वाखाली मशाल पेटवून आंदोलन करण्यात आलं मात्र यावेळी निवेदन स्वीकारण्यासाठी आमदार डॉ बालाजी किनीकर उपस्थित नसल्याने आंदोलकांनी निवासस्थानी काही काळ ठिय्या आंदोलन केलं तसेच निवेदन स्वीकारण्यासाठी इतर कोणीही आलं नसल्याने प्रहारच्या पदाधिकाऱ्यांनी संताप व्यक्त करत गेटवर निवेदन चिटकवलं आमदारांना आधीच सूचना देऊन देखील निवेदन स्वीकारण्यासाठी ते उपस्थित न राहिल्याने आंदोलकांनी तीव्र नाराजी व्यक्त केली माननीय आमदार बालाजी उनको उनको आंदोलन पहले से आठ दिन पहले इंटीमेशन दिया गया था कि प्रहार की तरफ से किसानों के मुद्दे पे फार्मर्स के मुद्दे पे आंदोलन होगा उनको एक निवेदन दिया जाएगा क्योंकि ये जो सरकार है महायुति की सरकार इलेक्शन से पहले लोगों के पास जो जितने शेतकारी है जितने लोग बेचारे गरीब लोग किसान लोग हैं उनके पास जाके वोट मांगे थे कि आप हमको वोट दो हम आपका जो कर्जा जो है इसके बिना पर आप लोग सुसाइड कर रहे हैं वो हम माफ़ कर देंगे लेकिन आज सरकार बनने के बाद हाल में इतने साल कंप्लीट होने के आया उसके बाद इस तरह से उनके मंत्री लोगों के बयान आ रहे हैं कि हम कर्जा माफ़ नहीं कर पाएंगे तो कहीं ना कहीं पूरी तरीके से सरासर यह अन्याय है और आज आमदार साहब के पास हम आए थे किया कि आप हमारी आवाज़ लेकर के आप जाके विधानसभा में उठाओ क्योंकि किसानों के मुद्दे पे बात करो बाकी जो दिव्यांग बंधु हमारे उनका छः हज़ार पेंशन देने की अभी हमने जो महाड़ में आंदोलन किया था उसके बाद हमें देवेंद्र देवेंद पंडवी साहब ने खुद ही प्रॉमिस किया था कि हम उसको करेंगे लेकिन ये सारे वादे सारे प्रॉमिस जो उन्होंने किया था वो मतलब वो पूरा करने को तो तैयार नहीं है जैसा कि ऑलरेडी हमारा प्लान था कि हम यहाँ पे बारह बजे आने वाले हैं इंटीमेशन उनको गया था हमने पुलिस से परमिशन भी लिया था लेकिन आमदार साहब मैं तो बोलता हूँ आमदार साहब काफ़ी ज़िम्मेदारी रवैया यहाँ पर गैर जिम्मेदार रवैया अपना रहे हैं क्योंकि टाइम देने के बावजूद भी यहाँ पर नहीं है उनका फ़ोन हम लगाए हैं लग, लगातार कंटिन्यू लगा रहे हैं उनका फ़ोन स्विच ऑफ आ रहा है बाद में उनके जो पीए हैं उनका नंबर भी लगाया हमने उन्होंने फ़ोन उठाया उठाने के बाद बोला कि दो मिनट दो मैं कॉल करता हूँ आपको मैं आता हूँ उसके बाद फोन स्विच ऑफ करके बैठ गए आखिर मैं ये सब क्या बताता है कि कहीं ना कहीं ये जिम्मेदार रवैया हमारे आमदार साहब उनसे जुड़े हुए लोग इस तरह से कर रहे हैं अमरनाथ की जनता को क्या क्या मैसेज देंगे क्या विकास करेंगे अमरनाथ के लोगों को रोज सुनने में आता है कि हम तो, मतलब ये चार बार के आमदार हैं हमारे यहाँ से अमरनाथ की जनता ने चार बार उनको दिया है यही दिन देखने के लिए कि आज रात को किया रात को आज बारह बजे बारह बजे साढ़े बारह बजे आकर के यहाँ पे हम पूरी जनता वहाँ के पास आई है अपने निवेदन देने के लिए ताकि हमारी मांग उठाओ हो। नहीं होने के बावजूद हमने क्या किया है वहाँ पर उनके गेट पर अपना निवेदन पत्र उनको वहाँ पर चिपका दिया है अब अभी वो साहब आने के आएंगे देखेंगे शायद उनको समझ में आए कि हम हमारे नगर मौजूदगी में नहीं रहने से उन्होंने चिपका के चले गए उनको थोड़ा बहुत तो जो यहाँ की फार्मर्स हैं यहाँ की जनता है उनका तो कुछ तो ख्याल आएगा और पढ़ेंगे शायद हमारी बात को समझेंगे आज जो आमदार ने के अत्यंत तो बेजवाबदारपणा चाहिए कारण तहली आप संगित ही होता कि वेले सर्व आहोत आणि मुद्दा हा आहे की हा प्रश्न खूप ज्वलंत आहे सध्या महाराष्ट्रातला सत्तेमध्ये येण्यापूर्वी सत्ताधाऱ्यांनी जे जे आपल्याला आश्वासनं दिली होती की शेतकऱ्यांची कर्जमाफी करणार बाजार हमीभाव देणार आणि दिव्यांगांना सहा हजार पेन्शन देणार आणि त्याला आता ते पूर्णपणे नकार देतात आहे आणि जसं काही झालेलंच नाही आहे अशा पद्धती ते त्यांचं वागणं चाललेलं आहे त्यामुळे त्याची आठवण करून देण्यासाठी आज आम्ही या ठिकाणी सगळ्या जमा झालेलो की किमान पुढच्या वेळेला ते जेव्हा चर्चा करतील त्यावेळेला ते त्यांना तरी राहील की कोणीतरी प्रहारने असं आंदोलन तरी केलेलं की ज्याच्यामुळे त्यांना लक्षात राहील